नमस्ते दोस्तों। आज मैं आपको छाती में से कफ निकालने का जो जमा हुआ कफ होता है उसको निकालने का बेस्ट घरेलू उपाय बताती हूँ। ये अलसी है, ये मिश्री है। आपको क्या करना है, ये अलसी को 5 चम्मच अलसी लेनी है आपको। 5 चम्मच भर भर के अलसी लेनी है। उसके बाद इसको थोड़ा दरदरा कूट लेना है। दरदरा कूट लेने के बाद इसको आपको 4 गिलास पानी के अंदर इसको खूब उबालना है। जब 4 गिलास पानी में से 1 गिलास पानी रह जाता है तो इसको आपको छान लेना है। छानने के बाद इसके अंदर ये मिश्री मिलाना है। 1.5 चम्मच ये मिश्री मिलाना है। 1 चम्मच और आधा चम्मच आपको ये मिश्री मिलाना है। उसके बाद ये काढ़ा जब आपका तैयार हो जाता है तो आप इसको किसी कांच के बर्तन में आपको रख लेना है। जिनका भी ये कफ जमा है उनकी छाती में, जैसे छाती में कफ जम जाने के बाद घड़ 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 आवाज होती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो जिनको भी ये कफ जमा है उनको 1-1 घंटे के अंदर में आपको 1-1 चम्मच आपको ये देते रहना है। कैसा भी कफ जमा हो, कैसा भी पुराना से पुराना कफ जमा है छाती के अंदर नहीं निकल रहा है, क्या होता है कि जब हमारे सर्दी जुकाम हो जाता है तो डॉक्टर कई बार बहुत हार्ड दवाई दे देते हैं जिसकी वजह से हमारे छाती में कफ जम जाता है। उसके कफ जमने से बहुत ज्यादा परेशानी हो जाती है। कई बार स्टीम देने से भी हमारे छाती में कफ जम जाता है। तो इस वजह से कई वजह हैं जिसकी वजह से कफ जम जाता है, तो इसको निकालने का ये बहुत ही आसान तरीका है। आपको जब ये काढ़ा आपका तैयार हो जाता है तो आपको 1 चम्मच 1 घंटे के बाद, फिर 1 चम्मच 1 घंटे के बाद, 1-1 घंटे में कम से कम आपको दिन में कई बार आपको देना है। इससे आपके छाती में कितना भी कफ जमा हो, गड़गड़ाहट हो, सांस लेने में दिक्कत हो, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। दूसरा उपाय है मुलेठी और आंवला। जैसे मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ, जैसे 10 ग्राम आपको आंवला लेना है तो 10 ग्राम आपको मुलेठी लेना है। इन दोनों को अलग अलग कूट लेना, फिर इन दोनों मिश्रण को आपस में मिला देना है। मिलाने के बाद एक बारीक पाउडर बना लेना है। पाउडर बनाने के बाद इसको आपको आंवला और मुलेठी को रख लेना। इसमें से 1 चम्मच आपको सुबह खाली पेट देना है, 1 चम्मच रात को, शाम को खाली पेट देना। जब आपको भूख लगी हो उस वक्त आपको देना है। कैसा भी छाती में कफ जमा होता है, कैसी भी घड़घड़ाहट हो, सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, वो आपको निकल जाएगा। तीसरा उपाय है, जैसे ये नहीं कर पाते तो आपको चाय लेनी है। 1 कप चाय लेनी है, अदरक की चाय लेनी है, उसमें थोड़ा अदरक आपको तेज कर देना है। उसके अंदर आपको 1 चम्मच देसी घी लेनी है। देसी घी लेने उसके चाय के अंदर डाल देना है। उस चाय को जब आप पियोगे, गाय की घी होगी तो बहुत ही अच्छी बात है। जब उस चाय को पियोगे आपका कफ पतला होकर बिल्कुल निकल जाएगा। अब इन तीनों उपाय में से आप कोई सा भी उपाय कर सकते हो। दोस्त, अगर ये वीडियो मेरी पसंद आती है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, बेल बटन जरूर दबाना ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके।